प्यारे दोस्तों नमस्कार। सेंटर फार्मेसी में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करेंगे ग्रिलिंटस बीएम सिरप के बारे में। अगर आपको खांसी के साथ बलगम आता है, सीने में कफ जम जाते हैं, सांस लेते समय घरघराहट होती है या ब्रोंकाइटिस जैसी समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाले हैं। ग्रिलिंटस बीएम सिरप में कौन कौन सी मॉलिक्यूल्स है, कैसे काम करती हैं, डॉक्टर किन किन कंडीशन में यूज करते हैं, इसके डोज, साइड इफेक्ट और कुछ सावधानियों के बारे में, तो वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो सबसे पहले जानते हैं ग्रिलिंटस बीएम सिरप क्या है। तो दोस्तों यह एक कफ सिरप है जिसका इस्तेमाल खास करके बलगम वाली खांसी यानी वेट कफ में किया जाता है। यह सीने में जमे हुए कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है और सांस लेने में राहत देता है। ग्रिलिंटस बीएम सिरप में दो मुख्य मॉलिक्यूल्स है, टर्बुटालाइन 1.25 मिलीग्राम, ब्रोमहेक्सिन 4 मिलीग्राम प्रेजेंट होते हैं दोस्तों। तो यह दोनों मिलकर खांसी और कफ को कम करने में बहुत यूजफुल होते हैं। अब बात करते हैं यह दवा कैसे काम करती है। ग्रिलिंटस बीएम सिरप में मौजूद पहली मॉलिक्यूल्स है ब्रोमहेक्सिन। यह एक म्यूकोलाइट दवा है जो कि बलगम को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद करती है। वही दूसरा मॉलिक्यूल्स है टर्बुटालाइन। यह एक ब्रोंकोडायलेटर दवा है जो कि सांस की नलियों की मांसपेशियों को रिलैक्स करके एयरवो को चौड़ा करता है जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। इस तरह यह सिरप जमे कफ को बाहर निकालकर खांसी और सीने की जकड़न से राहत देता है, इसलिए कफ वाली खांसी में काफ़ी इफेक्टिव सिरप माना जाता है दोस्तों। यह सिरप फ्रांको इंडिया कंपनी द्वारा बनाई जाती है दोस्तों। इस मेडिसिन के प्राइस के बारे में बात करें तो यह मेडिसिन आपको 100 ml में लगभग 130 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाती है। अब जानते हैं डॉक्टर किन किन कंडीशन में यूज करते हैं। ग्रिलिंटस बीएम सिरप मुख्य रूप से बलगम वाली खांसी यानी प्रोडक्टिव कफ यानी ऐसी खांसी जिसमें गले या फेफड़ों से गाढ़ा कफ बाहर निकलता है, ब्रोंकाइटिस यानी फेफड़ों के वायुमार्गों में सूजन हो जाती है जिसे क्रोनिक ब्रोंकाइटिस कहते हैं, कफ के कारण सीने में जकड़न या दर्द यानी फेफड़ों के वायुमार्ग में बहुत ज़्यादा बलगम गाढ़ा होकर जम जाती है जिससे सांस फूलने लगते हैं, फेफड़ों या सांस की नली में इन्फेक्शन यानी हानिकारक बैक्टीरिया, वायरस या कवक के कारण वायुमार्ग से फेफड़ों में सूजन और जलन होने की स्थिति में, सर्दी जुकाम के साथ कफ हो जाए यानी श्वसन नली में वायरल इन्फेक्शन या एलर्जी की समस्या के कारण फेफड़ों या गले में कफ जम जाता है तो इस कंडीशन में यूज करते हैं। अगर किसी को अस्थमा या दमा के खांसी हो जाए तो यह सिरप खास करके डॉक्टर प्रोडक्टिव कफ यानी बलगम वाली खांसी में ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं दोस्तों, क्योंकि इसका रिजल्ट काफ़ी फास्ट और बेटर है दोस्तों। लेकिन ध्यान दें, अगर आपको कभी खांसी हो तो आप थोड़ा गर्म गुनगुना पानी पिएं तो आपके सेहत के लिए बहुत अच्छे होंगे, क्योंकि इससे खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। इस सिरप के डोज के बारे में बात करें तो यह भोजन करने के बाद ही एडल्ट 10 ml करके 2 या 3 टाइम ले सकते हैं, लेकिन कोई भी मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट कर लें तो आपके लिए बेटर होंगे, नहीं तो आपके शरीर में किसी प्रकार के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। वीडियो को देख करके खुद से दवा नहीं लें तो आपके लिए बेटर होंगे दोस्तों। अब जानते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। आपके बॉडी में क्या क्या हो सकते हैं। सिर में दर्द हो सकते हैं, सिर में चक्कर दे सकते हैं, मितली या उल्टी जैसा महसूस हो सकते हैं, पेट में हल्की गड़बड़ी हो सकते हैं, कभी कभी दिल की धड़कन या तेज होना, तो यह सब कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपको इस ब्रांड के नाम से मेडिकल स्टोर पर नहीं मिलते हैं तो आपको इसी कॉम्बिनेशन में अलग अलग ब्रांड के नाम से मिल जाएंगे, जैसे कि बेनाड्रिल सिरप जो कि JNTL कंज्यूमर कंपनी द्वारा बनाई जाती है, ग्रिलिंटस एलएस सिरप जो कि फ्रांको इंडिया कंपनी द्वारा बनाई जाती है, एस्कोरिल प्लस सिरप जो कि ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाई जाती हैं, आस्थाकाइंड एलएस सिरप जो कि मैनकाइंड फार्मा कंपनी द्वारा
बनाई जाती है। एमरोडिल एलएस सिरप जो कि एरिस्टो फार्मा कंपनी द्वारा बनाई जाती है। यह सब कुछ पॉपुलर ब्रांड हैं दोस्तों, जो कि आपको मेडिकल में इस नाम से मिल जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि हम ये वीडियो आपके जानकारी के लिए ही बनाते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। थैंक यू दोस्तों।